दोस्तों, आप में से कोई ना कोई एरोप्लेन पर सफर किया होगा। दुनिया का सबसे पहला हवाई जहाज यानी एरोप्लेन दो अमेरिकन सगे भाइयों ने बनाया था, बड़े भाई विल्बर राइट और छोटे भाई ओलिवर राइट, जिन्हें आज दुनिया राइट ब्रदर के नाम से जानता है। बहुत अरसे से मेहनत और नाकामियों के बाद आखिरकार 17 दिसंबर 1903 को जहाज को सक्सेसफुली फ्लाई किया गया, जो कि 12 सेकंड तक हवा में उड़ी और 120 फीट का फासला तय किया। इस तरह से दुनिया का सबसे पहला हवाई जहाज बना।